तो दोस्तों आज के वीडियो में हम करने वाले ज़ेब्रॉनिक्स के KM2100 मल्टीमीडिया कीबोर्ड का अनबॉक्सिंग एंड रिव्यू करेंगे। देखेंगे कि ये कीबोर्ड अच्छा है कि नहीं। इसका प्राइस मैंने पे किया है 249 रुपीज़, जो कि बहुत ही चीप है और मैंने इसको अमेज़न से परचेज़ किया है। इसको अगर आप भी परचेज़ करना चाहते हैं तो मैंने इसका बाइंग लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, तो आप वहाँ पे जाके चेकआउट कर सकते हैं। फिलहाल तो मैं इसके सारे के सारे डिटेल्स आपको बता देता हूँ। ये है इसका बॉक्स और यहाँ पे इसका ब्रांडिंग है। इस जगह पे यहाँ पे 12 डेडिकेटेड हॉट कीज़ का इन्होंने टैगिंग दिया है, उनका वेबसाइट का लिंक है। यहाँ पे मल्टीमीडिया इसका नाम है, मल्टीमीडिया कीबोर्ड KM2100 सेप का है। ये कुछ इस तरीके से साइड में इसके इंटरफेस है, इस साइड में इस तरीके से है और बाकी दोनों साइड में ऑलमोस्ट सारी जगह पे इसका ब्रांडिंग ही किया गया है। पीछे की तरफ और एक इसका पिक दिया गया है और ज़ेब्रॉनिक्स का यहाँ पे ब्रांडिंग है। यहाँ पे लिखा गया है उसका नाम, रुपीज़ की के साथ आता है ये, तो इसका एक की फीचर रहेगा UV कोटेड Z कीज़ है। उसके साथ साथ इन्होंने यहाँ पे दूसरी भी चीज़ें लिखी हुई है, जैसे कि ये रिट्रैक्टेबल स्टैंड है यहाँ पे और इसका केबल है 1.2 मीटर। USB इंटरफेस है, 114 कीज़, प्लग एंड प्ले एंड मॉड्यूलर डिज़ाइन। तो ये तो सब चीज़ें यहाँ पे हो गई जो मैंने आपको दिखा दी। यहाँ पे इसका इमेज भी दिया गया है, बहुत ही प्यारा लग रहा है। तो अभी इसको खोल के देख लेते हैं कि ये हमें प्रोडक्ट कैसे परचेस हुआ है। तो दोस्तों कुछ इस तरीके से हमें ये कीबोर्ड रिसीव हुआ है। अंदर की तरफ ये इसका वायर है 1.2 मीटर का, ज़्यादा अच्छा क्वालिटी नहीं है लेकिन प्राइस के हिसाब से अच्छा है, यूज के हिसाब से भी अच्छा है। यहाँ पे USB पोर्ट है, जो आप यहीं पे USB पोर्ट रहेगा CPU पे या फिर आपके लैपटॉप पे आप इसको यूज़ कर सकते हैं। बहुत ही छोटा है, बहुत ही पतला है और बहुत ही हल्का है। साथ ही साथ इसकी कीज़ भी बहुत ज़्यादा उभारे नहीं है, मतलब उभरे नहीं है, ऊपर की तरफ नहीं है, अच्छी तरीके से बहुत ही बढ़िया और स्मूथ है। देखिए प्रीमियम वाला ही लुक है इसका, बहुत ही बढ़िया, मुझे बहुत ही अच्छा लगा। कॉर्नर्स देखिए यहाँ पे ये पूरा का पूरा उन्होंने फ्लैट नहीं रखा है, यहाँ पे थोड़ा सा कर्व भी फीचर दिया गया है और इसके कॉर्नर्स भी कर्व है, जिससे कि इसका यूज़ करते वक्त आपको कोई तकलीफ नहीं होगी। इसका भी कंपनी ने ध्यान रखा है। यहाँ पे ज़ेब्रॉनिक्स का ब्रांडिंग दिया गया है अलॉन्ग विथ 3 इंडिकेशंस। जो नम लॉक अगर आप करते हैं तो उसके हिसाब से यहाँ पे इंडिकेशन हो जाएगा। कैप्स अगर ऑन रहेगा ऑफ रहेगा तो आपको यहाँ पे पता चल जाएगा और यहाँ पे स्क्रोल स्लाइडिंग इंडिकेशन दिया गया है। ये फुल साइज कीबोर्ड है, आप देख रहे हैं। यहाँ पे नम लॉक पैड भी है, नम पैड भी है। तो यूजुअली क्या होता है कि अगर छोटा साइज रहता तो इसमें कुछ ना कुछ कीज़ माइनस हो जाती है, लेकिन इसमें बिल्कुल भी वैसा नहीं है, फुल साइज है। इसमें 114 कीज़ हमें मिल जाती है, मतलब ऑलमोस्ट सारे की सारी कीज़ मिल जाती है अलॉन्ग विथ इंक्लूडिंग इंडियन रुपीज़ का यहाँ पे सिंबल भी आपको मिल जाता है। यहाँ पे 12 डेडिकेटेड 1 2 3 4 5 6 7 8 19 मिनट, यस डेफिनेटली 12 डेडिकेटेड हॉट कीज़ भी मिल जाती हैं मल्टीमीडिया के लिए, जिससे आपका एक्सपीरियंस बहुत ही फास्ट एंड अच्छा हो जाएगा। बार बार अगर आप कुछ म्यूजिक या फिर वीडियो प्ले कर रहे हैं तो बार बार आपको स्क्रीन पे आप माउस का यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है, आप यहाँ से इसको कंट्रोल कर सकते हैं। यहाँ पे होम, मेल या फिर प्ले, पॉज, स्टॉप का, फॉरवर्ड एंड बैकवर्ड का, वॉल्यूम प्लस एंड माइनस का, साथ ही साथ वॉल्यूम ऑफ का और एक ब्राइटनेस वगैरह की यहाँ पे दिया गया है। तो ये सारी चीज़ें इसके अंदर है। ये LED लाइट वाला नहीं है, आप इसको अंधेरे में यूज़ नहीं कर सकते हैं, इतने प्राइस में आपको मिलेगा भी नहीं। यहाँ पे जो कीज़ दी गई है ना, अच्छी तरीके से इसके ऊपर प्रिंटिंग भी है, आप इसको अच्छी तरीके से देख सकते हैं, यूज़ कर सकते हैं। वन मोर थिंग मुझे यहाँ पे बतानी है, क्योंकि मैंने इसको यूज़ किया है दोस्तों। इसकी कीज़ इतनी छोटी है और इसका साउंड देखिए एक बार, कुछ आवाज़ आ भी रही है आपको, मुझे पता नहीं है, लेकिन ये बहुत ही कम आवाज़ है। इतने प्राइस रेंज में ना इतना कम आवाज़ डेफिनेटली कोई दूसरे कीबोर्ड में आपको नहीं मिलेगा। देखिए बिल्कुल भी नहीं, बहुत ही स्मूथ कीज़ है। देखिए कोई साउंड आएगा ही नहीं। अगर आप फास्टली करते हैं, कुछ आपको ऐसे यूज़ करने की आदत है तो बस इतना आवाज़ आ जाएगा, लेकिन मेरा ऐसा यूज़ नहीं रहता है। बेसिकली इस तरीके से अगर आप इसको कीज़ को प्रेस करते हैं तो कोई साउंड नहीं आता है ज़्यादा से ज़्यादा, तो आप ज़्यादा परेशान नहीं होंगे। पीछे की तरफ आप देखेंगे ना तो यहाँ पे स्टैंड्स भी दिए गए हैं 2, तो आप अगर चाहते हैं आपके पसंद के हिसाब से इसको थोड़ा सा हाइट कर बढ़ा सकते हैं। तो ओवरऑल देखा जाए तो मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से जिस प्राइस रेंज में इसको कंपनी बेच रही है उसके हिसाब से
A1 क्लास का ही है, क्योंकि 250 रुपीज़ के प्राइस रेंज में ये आ रहा है और उसके साथ इतना बढ़िया वाला लुक, साथ ही साथ इतना अच्छा इसका परफॉर्मेंस और इतने सारे के सारे कीज आपको दे रहे हैं। तो ये एक बेस्ट चीज़ है इस कीबोर्ड के लिए। तो अगर आप ये परचेज करना चाहते हैं तो मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक दे दिया है। मैंने तो परचेज कर लिया है और ये मेरा फ़ायदे वाला डील रहा। आप भी परचेज कीजिए, डेफिनेटली आपका भी फ़ायदा ही होगा। लेकिन एक चीज़ मैं यहाँ पे मेंशन करना चाहूँगा, अगर आप गेमर से तो डेफिनेटली डोंट गो विद कीबोर्ड। स्टूडेंट लेवल पे आप देख रहे हैं, आपका ज़्यादा यूज़ नहीं है कंप्यूटर पे, मतलब ज़्यादा बहुत बड़े वाले सॉफ्टवेयर आप यूज़ नहीं करते हैं, तो या ऑफिस लेवल के लिए शॉप्स में या फिर ऑफिसेस में कैसे होता है बिजनेस पॉइंट ऑफ व्यू से आप सिर्फ इसको बिलिंग के लिए यूज़ किया जाता है, तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से ये बहुत ही बढ़िया है। तो आप बेझिझक इसको परचेज कर सकते हैं। अगर आपका पर्पस वही है और आपका यूज़ उतना ही है लिमिटेड, तो आप इसको परचेज कर सकते हैं। छोटा सा ही है, स्पेस भी ज़्यादा नहीं लेगा, तो बस ले लीजिए, इसको प्लग कीजिए एंड प्ले। सो मॉड्यूलर डिज़ाइन है और इसका यूवी कोटेड सारे के सारे कीज़ है, जैसे कि मैंने आपको पहले भी अनबॉक्सिंग करते वक्त बताया। केबल का लेंथ तो मैंने बता दिया था। ऑलमोस्ट मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से ये मल्टीमीडिया कीबोर्ड जो कि ZEP KM2100 है, ये बहुत ही बढ़िया है। अगर आपका बजट 250 रुपीज़ है तो आप इसको परचेज कर सकते हैं। आपका यूज़ ज़्यादा नहीं है तो आप अंडर 250 रुपीज़ वाला, ये 249 रुपीज़ वाला जो कीबोर्ड है आप परचेज कर सकते हो। जेब्रॉनिक्स के लिए ना तो मैं बताऊँ, ये कंपनी के सारे प्रोडक्ट्स बहुत ही बढ़िया है। मैंने बहुत सारी चीज़ें इससे परचेज की है। ऑलमोस्ट मेरा सारा का सारा CPU UPS अंदर के जो प्रोडक्ट्स है सारे के सारे ये जेब्रॉनिक्स के ही है। इस बार मैंने जेब्रॉनिक्स का ये वाला कीबोर्ड परचेज किया तो अंडर 250 रुपीज़ है। इससे पहले मैंने RGB वाला कीबोर्ड भी किया था, वो भी बढ़िया से चल रहा है लास्ट 2 ईयर्स से। तो आई होप कि ये भी अच्छे से चलेगा, क्योंकि मेरा पर्पस नहीं था, मैंने ये उस चीज़ के लिए नहीं लिया है, दूसरे PC के लिए लिया है। बस इतना ही इस वीडियो में। तो अगर आप इसको परचेज करना चाहते तो बेझिझक परचेज कीजिए और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर वीडियो अच्छा लगा होगा, ये वाला आपको फ़ायदे का लगा हो, तो डेफिनेटली आप इसको प्लीज़ लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर दीजिए। कमेंट करके मुझे बताना मत भूलिए, जो भी आपके क्वेरीज होंगे या फिर आपका एक्सपीरियंस होगा, जस्ट शेयर इट विथ मी। और इस वीडियो में बस इतना ही। चलिए तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ ऐसे ही अनबॉक्सिंग, रिव्यू, मोबाइल कंपैरिजन या फिर इंफॉर्मेशन वीडियो के साथ। तब तक के लिए मिलते रहिए, हंसते रहिए, अपने को ऐसा टाइम बिताते रहिए। स्टे ट्यून्ड विद अस।